ये रही अपनी बाइक। तो भाई अभी ना अपनी बाइक में बहुत ही गंदा सा नॉइज़ आ रहा है इंजन की साइड। तो भाई आप लोग को ये बस सुनाते हैं अभी। तो चाबी को करते हैं ऑन। एंड अभी जो हम लोग जैसे अभी सेल्फ लेंगे ना वैसे आप लोग को ये आवाज़ सुनने को मिलेगा। तो बताना उस क्या रीज़न हो सकता है। तो भाई सुना आप लोग ने, बहुत ही गंदा सा नॉइज़ आ रहा है। तो आप लोग को फिर से आप लोग को सुनाते हैं। जो ये लो जो आवाज़ है ना, ये लो आवाज़ जो है ना बहुत ही ख़राब सा आवाज़ आ रहा है। तो भाई इसका बताना मुझे क्या सोल्यूशन हो सकता है।